अस्सलाम वालेकुम। हकीम अब्दुल गफ्फार आगा एक नए टॉपिक के साथ। टॉपिक है एक इंसान बुनियादी तौर पर कीमियाई तब्दीलियों से मुतासिर होता है। वो कीमियाई तब्दीलियाँ उसके बैरून में भी हो सकती हैं, बाहर हो सकती हैं, और वो कीमियाई तब्दीलियाँ उसके अंदर भी हो सकती हैं। और वो कीमियाई तब्दीलियाँ जब अंदर होती हैं तो वो टेस्ट में ज़ाहिर भी होती हैं। इंसान की दूसरी सिफत तबई तब्दीलियाँ, कुछ मिजाज की तब्दीलियाँ। तबई तब्दीलियाँ इस तरह कि मौसम अगर ख़राब हो तो उसके अंदर तबई कुछ तब्दीलियाँ आएंगी, मौसम तब्दील हो जाए तो उसके अंदर कुछ तबई तब्दीलियाँ आएंगी। और फिर इंसान के अंदर आम तौर पर तीसरी तब्दीली जो आती है वो है ज़हनी तब्दीली। ज़हनी तब्दीली से भी इंसान मुतासिर होता है, तबई तब्दीली से भी मुतासिर होता है और कीमियाई तब्दीली से भी मुतासिर होता है। जब तक कि हम तीनों चीज़ों को स्टडी नहीं करेंगे, हम एक इंसान को पूरी तरह नहीं समझ सकेंगे। वो लोग जो अक्सर मैं देखता हूँ, मेरे पास रिपोर्टें आती हैं, पूरी की पूरी रिपोर्टों का पुलंदा एक पेशेंट भेज देता है और कहता है बताइए मैं क्या करूँ। तो मैं उससे जवाब देता हूँ कि तुम्हारी कैफियत क्या है, तुम्हारा मसला क्या है, वो मुझे बताओ। इसलिए कि मैं रिपोर्टें देखकर इंसान की कीमियाई तब्दीलियों से तो वाकिफ़ हो सकता हूँ, लेकिन उसकी तबई तब्दीलियों से कैसे वाकिफ़ हूँ, उसकी ज़हनी तब्दीलियों से कैसे वाकिफ़ हूँ। और जब तक कि इन तमाम चीज़ों को देखकर समझकर तशख़ीस ना हो, आम तौर पर वो तशख़ीस गलत होगी। तशख़ीस की बात करें, हज़म की बात करें, तो हमारे हज़म के निज़ाम में दो बड़ी अहम चीज़ें हैं। हमारे हज़म के निज़ाम में पहली चीज़ है हमारी कंटेंट ऑफ फूड, कि हम फूड क्या खा रहे हैं। और दूसरी जो चीज़ सबसे इम्पॉर्टेंट है वो ये कि हम कैसे खा रहे हैं। क्या हम बहुत तेज़ी के साथ चबा नहीं रहे, ठक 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 डाल रहे हैं पेट में अपने, या हम वाकई चबा कर खा रहे हैं। अगर हम चबा कर खा रहे हैं तो इसका मतलब है कि उसमें सलाइवा ऐड हो रहा है। ये सलाइवा दुनिया का बेहतरीन एंटासिड है जो हमारे मैदे की होने वाली तेज़ाबियत को रोक देता है। मैदा कंप्लीट होने के बाद हज़म आंतों का शुरू होता है, ड्यूडिनम का शुरू होता है, और फिर आंतें उसमें से कैलूस और कैमूस और तमाम हमारे जो केमिकल्स हैं जिसकी ज़रूरत हमारे जिस्म को है। हमारा अल्लाह का निज़ाम, हज़म का निज़ाम अल्लाह के हुक्म से वही चीज़ें हासिल करता है, और उसके बाद जो कुछ बच जाए वो टॉक्सिन्स हमारी बॉडी से निकाल देता है। लोग आम तौर पर एंटी टॉक्सिन्स लेते हैं। एंटी टॉक्सिन का मतलब ये है कि आपकी बॉडी में जो टॉक्सिन्स हैं उनको निकाल दिया जाए। फिर दूसरी तरफ अगर कोई शख्स ये कहता है कि अगर आपको कब्ज़ है तो एक हफ्ते तक रहने दीजिए, कुछ नहीं होता, मैं समझता हूँ शायद इससे बड़ी हिमाकत वाली बात ही कोई नहीं है। हम उस कौम में हैं जो लोग फीका सालन अगर हो तो उसे कहते क्या बीमारों का खाना है, और जो एडवाइस कर रहा है वो उस जगह से पढ़कर आया है जहाँ पर मिर्च का तस्वुर ही महाल है, वहाँ मिर्च का तस्वुर नहीं है। लिहाजा वो जो कह रहा है कि एक हफ्ते तक आपको पॉटी ना आए, कॉन्स्टिपेशन रहे तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन वो कौम जो मिर्चें ज़्यादा खाती है और उसे एक हफ्ते तक अगर कॉन्स्टिपेशन रहे तो उसका क्या हाल होगा, उसकी रेक्टम कितनी छिल जाएगी, उसकी रेक्टम के साथ साथ उसकी आखिरी आंत जो असेंडिंग कॉलन है, ट्रांसवर्स कॉलन है या डिसेंडिंग कॉलन है, तीनों पे कितना असर पड़ेगा। और जब यह असर पड़ेगा तो मसाइल बढ़ जाएंगे। अगर कब्ज़ की कैफियत हो तो इन मसाइल को ख़त्म करने के लिए हमें क्या करना चाहिए? हमें अपने हज़म के निज़ाम में तब्दीली करनी चाहिए, उसमें ख़ुराक की मकदार बढ़ानी चाहिए। ख़ुराक की मकदार जब मैं कहता हूँ तो मेरा मतलब होता है कि उसके अंदर फ़ाइबर की मकदार को बढ़ाइए। हम फ़ाइबर की मकदार को कैसे बढ़ा सकते हैं? पहला तो ये है कि जो कुछ हम खाना खाते हैं वो फ़ाइबर है, और जो खाना खाते हैं उसमें एक चीज़ मुझे याद आ गई और वो है हुमस। हुमस में बेइंतहा फ़ाइबर है, हालांकि आम तौर पर लोग इसे समझते नहीं। हुमस में 3 चीज़ें होती हैं, या उसके अंदर चिकपीज़ का पेस्ट होता है, उसके अंदर तिल का पेस्ट होता है जैसे आम तौर पे अरब जो हैं वो तहनिया कहते हैं, और तीसरे उसके अंदर ऑलिव ऑयल होता है, जैतून का तेल होता है। हुमस का इस्तेमाल कब्ज़ को दूर करने के लिए एक बेहतरीन ग़िज़ा है।
अदरवाइज फिर हमारे पास फ्रूट्स हैं जिनमें फाइबर बहुत ज़्यादा होता है। आम तौर पर अमरूद को कहा जाता है कि अगर 2 अमरूद खा लिए जाएं तो वो कब्ज़ को दूर कर देते हैं। अगर अमरूद के साथ ज़रा सा काला नमक लगा लिया जाए तो हज़म के निज़ाम को बेहतर करने के लिए एक बेहतरीन दवा हासिल हो जाती है। लेकिन आम तौर पर एक चीज़ और मशहूर है और वो है इसबगोल की भूसी। अगर 1 ग्लास दूध में 1 टेबलस्पून इसबगोल की भूसी, 1 टेबलस्पून जैतून का तेल मिलाकर उसको 5 मिनट रख दीजिए और उसके बाद आप पीना शुरू कर लीजिए तो फिर आपका कॉन्स्टिपेशन वाला मामला हल हो जाएगा। और ये वो एंटी टॉक्सिन मेडिसिन हैं जो आपकी बॉडी में टॉक्सिन्स को निकाल देती हैं। ये टॉक्सिन्स क्यों जमा होते हैं और आजकल हमारे बच्चे कब्ज़ के बीमार क्यों हो रहे हैं? जो कब्ज़ के बीमार हो गए हैं वो वक्ती तौर पर दवाओं का इस्तेमाल करके ठीक भी हो जाते हैं। लेकिन मेरी एक दरख्वास्त है ख़ास तौर से उन माँओं से जो अपने बच्चों की हेल्थ को आगे ज़िंदगी में बेहतर रखना चाहती हैं। वो ख़वातीन जो अपने बच्चों की हेल्थ को बेहतर रखना चाहती हैं उनके लिए मेरी एक रिक्वेस्ट है। मेरी दरख्वास्त ये है कि बच्चों को आदत डालिए कि वो रात को बिस्तर पर जाने से पहले यानी सोने से पहले वो वॉशरूम चले जाएं। इसलिए कि वो लोग बच्चे जो सुबह के वक्त वॉशरूम जाने के आदी होते हैं वो देर से उठते हैं, उन्हें वॉशरूम जाना होता है, बाहर वैन वाला शोर कर रहा है, अम्मा को टाइम की पाबंदी करवाने के लिए शोर मचाना पड़ रहा है। बच्चा क्या करता है? बच्चा वॉशरूम नहीं जाता। स्कूल जाकर या यूनिवर्सिटी जाकर वो वॉशरूम फिर नहीं जाता। नतीजतन वो आहिस्ता आहिस्ता कब्ज़ का मरीज़ हो जाता है। और क्योंकि हमारी खुराक में मिर्चों का इस्तेमाल कम या ज़्यादा ज़रूर होता है, लिहाजा वो बीमारियां बढ़ते हुए न सिर्फ कब्ज़ की तरफ ले जाती हैं, कॉन्स्टिपेशन को जब बढ़ाती हैं, टॉक्सिन्स बढ़ जाते हैं और फिर पाइल्स और फिशर जैसे मसाइल का सामना करना पड़ता है। छोटी सी एहतियात के बाद हम तमाम मामलात को ठीक कर सकते हैं। अपने खुराक के वक्त को बेहतर कीजिए, खुराक की जो मिक़दार है उसको बेहतर कीजिए, खुराक के खाने के स्टाइल को बेहतर कीजिए और टॉक्सिन्स को बॉडी से निकालना ये इंतहाई अहम है। इस पर तवज्जो दीजिए। अगर आपने इस पर तवज्जो दी तो मुझे उम्मीद है कि हम बहुत सारे मसाइल से महफूज हो जाएंगे। और अगर आपको अपनी ज़िंदगी को बेहतर करना है, टॉक्सिन्स के बग़ैर ज़िंदगी गुजारनी है, फ्री रेडिकल्स को कंट्रोल करना है, तो फिर आज की इस व्लॉग में ज़रूर ये जानिए कि आप अपने कॉन्स्टिपेशन को कैसे ठीक कर सकते हैं। बल्कि सच लफ्ज़ ये है कि आप अपने टॉक्सिन्स को कैसे निकाल सकते हैं। दुनिया के बेहतरीन एंटी टॉक्सिन वही होते हैं जो आपके जिस्म से टॉक्सिन्स का इखराज पूरा कर दें। अगर हमारा व्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें लाइक्स दीजिए और हमें दुआओं में याद रखिए।